हाय गाइस, देखिए ये जो हमारा चिलर पंप दिख रहा है, ये चिलर पंप का बेरिंग ख़राब हो गया था। जो हम लोग वर्कशॉप पे देखे उसका बेरिंग अंदर का फिटिंग करके लेके आया, लेकिन उसको दोबारा हम लोग कैसे फिट करेंगे जिसे हम लोग निकाला था फर्स्ट टाइम। तो बहुत सारे आदमी को जो चिलर टेक्नीशियन है या हमारा एसी टेक्नीशियन है, वो लोग को पता नहीं होता है इसको कैसे निकाल लग जाता है और कैसे सेफली उसको फिर फिटिंग किया जाता है, जिस वजह से हमको लीकेज नहीं होगा या पंप का कुछ दोबारा जो भी नहीं होगा। तो ये वीडियो में आप लोग देख सकते हैं कि ये पूरा हम लोग ने पंप का सब हम लोग जैसे रीफिक्स किया। तो जो भी चिलर का आदमी है या एसी टेक्नीशियन है और या हमारा जो भी पंप का जो टेक्नीशियन है वो लोग देख सकते हैं। और बाकी ऐसा नहीं है कि हमारा ये वीडियो जो होता है मेंटेनेंस में होता है, मेंटेनेंस कंपनी में होता है। कोई भी आदमी को हर काम मालूम होना चाहिए। वो मल्टी टेक्नीशियन बनेगा तो कोई भी कंपनी उसको जल्दी सिलेक्ट करेगा। कोई मेंटेनेंस कंपनी में वो ऐसा आदमी चाहता है कि उसको एम का काम मालूम है, इलेक्ट्रिकल प्लम्बिंग और HVAC ऐसे ये मल्टी टैलेंट वाला आदमी को जल्दी अवेलेबल होता है। और आप लोग भी अच्छा है कि हर काम आप देखें, थोड़ा आपको नॉलेज मिल जाए, उसके बाद में फ्यूचर में आपको चांस मिलेगा तो काम कर सकते हैं। सही है, तो ये वीडियो को लास्ट तक आप देख लीजिए कि इसमें क्या क्या किस तरह से स्टेप बाय स्टेप हम लोग ये जो पंप है वो इसका ये फिक्स करना है। सही है, तो चलिए वीडियो में कंटिन्यू लास्ट तक देखते रहिए, फिर आप लोग को समझ आ जाएगा इसमें कैसे हम लोग फिक्स किया और चालू करके इसको पूरा ऑन करके आप लोग
देखो कटो ना देखो कल खोल के चलिएगा तो मैं नहीं चलेगा हैं चलेगा नहीं ये देखो कड्डी सी लगी है ये हाँ इतों निकल गई मेरे सामने निकल गई